क्या तुम जानते हो रोज अंडा खाने से शरीर के अंदर क्या बदलाव होता है? जैसे ही तुम अंडा खाते हो तुम्हें लगता है बस एक सिंपल और हेल्दी फूड खा रहे हो, लेकिन अंदर असली प्रोसेस उसी समय शुरू हो जाता है। अंडा पेट में पहुंचते ही जल्दी टूटने लगता है और इसमें मौजूद प्रोटीन शरीर को मिलने लगता है, जो मसल्स और सेल्स को रिपेयर करने में लग जाता है। कुछ ही देर में इसके पोषक तत्व खून में मिलकर पूरे शरीर में फैलने लगते हैं, जिससे धीरे धीरे एनर्जी स्टेबल महसूस होने लगती है। इसमें मौजूद अच्छे फैट और विटामिन दिमाग को भी सपोर्ट करते हैं, जिससे फोकस और एक्टिवनेस बढ़ सकती है। लगातार रोज खाने पर शरीर की स्ट्रेंथ और स्टैमिना पर भी असर दिखने लगता है। तुम क्या सोचते हो, ज्यादा लोग अंडा उबाल कर खाते हैं या फ्राई करके? कमेंट में बताओ।